क्या आप भी परेशान हैं खांसी की वजह से? तो घबराइए मत। आज हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने खांसी के लिए सबसे बेहतरीन कफ सिरप चुन सकते हैं। हर किसी को कभी ना कभी खांसी होती है, बट कभी आपने इस पर गौर किया कि आपको किस तरह की खांसी हो रही है और उस खांसी के लिए सबसे बेहतरीन कफ सिरप कौन सा हो सकता है? तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे विस्तार में बात करेंगे, तो वीडियो पे अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर दीपक यादव। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर दीपक्स हेल्थ गाइड पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो से आप हमेशा अपडेटेड रहें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि खांसी क्या है। खांसी ये एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो हमारे गले और जो फेफड़े में जो भी धूल है, धुआं है, या फिर जो भी इरिटेशनल सब्सटेंस है, या फिर जो भी बैक्टीरिया और वायरस है, उसे हमारे फेफड़े से बाहर निकालने में मदद करता है। खांसी ये एक डिफेंस मैकेनिज्म है। लोग कंफ्यूज होते हैं कि खांसी एक बीमारी है। खांसी बीमारी नहीं, बल्कि जब भी हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में जब भी कोई इन्फेक्शन होता है तो उसका एक लक्षण होता है खांसी। खांसी जो है ये बहुत ही नॉर्मल्स भी हो सकती है या फिर बहुत गंभीर खांसी भी आपको हो सकती है। जैसे अगर हम नॉर्मल की बात करें तो आपको खांसी जो है वो एलर्जी वगैरह की वजह से भी हो सकती है, और वहीं खांसी जैसे ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी वगैरह के कारण भी आपको खांसी हो सकती है। तो सबसे पहले हमें जानना है कि आपको खांसी किस प्रकार की है। तो आइए विस्तार से जानते हैं कि खांसी कितने प्रकार की होती है। मुख्यतः खांसी जो होती है दो प्रकार की होती है। एक सूखी खांसी जिसे हम ड्राई कफ कहते हैं, और दूसरा होता है बलगम वाली खांसी जिसे हम वेट कफ कहते हैं। इन दोनों के लिए अलग अलग कफ सिरप्स होते हैं। जैसे सूखी खांसी के लिए अलग कफ सिरप, और जो है गीली खांसी यानी जो वो बलगम वाली खांसी होती है उसके लिए अलग कफ सिरप होती है। तो आइए अब हम जानते हैं कि सूखी खांसी क्या होती है। जब भी आपको सूखी खांसी होती है तो जब अभी आप खांसी करते हैं तो आपको जो बलगम रहता है वो बिल्कुल भी नहीं निकलता है। जो सूखी खांसी होती है वो मोस्टली हमारे जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होती है, यानी आपका नोज़ हो गया, नेज़ोफेरिंग्स हो गया, ओरोफेरिंग्स हो गया, लैरिंग्स हो गया, या फिर आपका जो टॉन्सिल्स हो गया, जब भी आपके गले वगैरह में ये सब इन्फेक्शन होता है तो उसके कारण आपको सूखी खांसी होती है। जब भी आपको सूखी खांसी होगी तो उसमें आपको गले में दर्द या फिर गले में जलन या फिर गले में आपको रेडनेस देखने को मिल सकता है। तो जब भी आपको सूखी खांसी हो तो ऐसे कंडीशन में आप कौन सा कफ सिरप लेंगे? जब भी आपको सूखी खांसी होगी तो आपको ऐसे कंडीशन में जो भी डेक्स्ट्रामेथासोन इंग्रेडिएंट्स वाले कफ सिरप्स होते हैं हमें वो लेना चाहिए। फॉर एग्जांपल एस्कॉरिल डी हो गया, आपका बेनाड्रिल डी हो गया, ग्रिलिंगटेस डीएक्स हो गया। तो इसके आगे यहाँ भी डीएक्स लिखा है तो ये रिप्रेजेंट करता है कि इसके अंदर डेक्स्ट्रामेथासोन प्रेजेंट है। तो जब भी आप ड्राई कफ के सिरप्स को देखेंगे, इसमें जो मेन 3 इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो पहला होता है डेक्स्ट्रामेथासोन, दूसरा होता है क्लोरोफेनारामिन मैलेट, और तीसरा होता है फिनाइलेफ्रिन। तो आइए हम जानते हैं कि इन तीनों ड्रग्स का हमारे बॉडी में क्या इफेक्ट होता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि डेक्स्ट्रामेथासोन ये एक्ट करता है एज अ कफ सप्रेसेंट। ये क्या करता है, हमारे कफ को दबा देता है। दूसरा जो इसके अंदर कंटेंट है वो है क्लोरोफेनारामिन मैलेट। क्लोरोफेनारामिन मैलेट क्या करता है, ये एक एंटी हिस्टामिन मेडिसिन है। ये क्या करता है, जो हमारे गले में जो इरिटेशंस हो रही हैं उनको कम करता है। इसके साथ साथ जो भी सिक्रीशंस होते हैं, जैसे हमारे नाक से जो पानी वगैरह आ रहा है, गले में जो जलन वगैरह है, उसको भी कम करने में मदद करता है। नेक्स्ट जो इसका कंटेंट है वो है फिनाइलेफ्रिन। फिनाइलेफ्रिन एक्ट करता है एज अ डीकंजेस्टेंट। जैसे कि आपको नाक जाम लग रहा है या फिर आपके गले में जाम लग रहा है तो उसको कम करने में फिनाइलेफ्रिन हमें हेल्प करता है। तो जब भी आपको सूखी खांसी हो रही है, इसके साथ साथ आपको गले में जलन हो रहा है, तो आप ये वाली कफ सिरप का चूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक प्रेग्नेंट वुमेन हैं या फिर आप किड्स यानी बच्चों को अपने ये दवा न दें। इससे क्या है, थोड़े से साइड इफ़ेक्ट्स होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। या फिर अगर आप ड्राइविंग करने वाले हैं या फिर आप किसी मूवमेंट वाले मशीनरी को हैंडल करने वाले हैं तो भी आपको ये कफ सिरप उस टाइम पे नहीं पीना है, क्योंकि जो इसका मेन साइड इफ़ेक्ट्स है वो है ड्राउजीनेस, यानी आपको नींद आएगी, नर्वसनेस यानी आपको थोड़ा घबराहट वगैरह हो सकता है। तो जब भी आप ड्राइविंग करने वाले हैं या फिर कोई भी हैवी मूवमेंट वाली जो मशीनरीज है उसको हैंडल करने वाले हैं तो आपको ये सिरप नहीं लेना है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं गीली खांसी के बारे में। जब भी आपको गीली खांसी होती है तो आप जब खांसी करते हो तो आपको बलगम उसमें देखने को मिलता है। गीली खांसी मोस्टली हमारे जो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, जैसे कि आपका ट्रकिया हो गया, ब्रोंकाई हो गया, एल्वियोलर हो गया, मतलब जो हमारे फेफड़े से रिलेटेड जब भी इन्फेक्शन या इरिटेशंस होता है तो उसके कारण हमें बलगम वाली खांसी देखने को मिलती है। तो जब भी आपको बलगम वाली खांसी होती है तो आपको अपने बलगम पे भी ध्यान देना चाहिए। अगर आपको वाइट बलगम निकल रहा है यानी सफ़ेद बलगम निकल रहा है तो हो सकता है कि आपको कोई वायरल इन्फेक्शन हो या फिर किसी एलर्जिक कंडीशन के कारण आपको खांसी आ रही है। अगर आपको येलोइश बलगम दिखता है या आपको ग्रीनिश बलगम दिखता है यानी पीला या सफ़ेद बलगम आपको निकल रहा है तो ये इंडिकेट करता है कि आपको जो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसके अंदर कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। तो ऐसे कंडीशन में आपको फीवर वगैरह भी आ सकती है। तो अगर जब भी आपको गीली खांसी होती है तो ऐसे कंडीशन में आप गुआफिसिन, एम्ब्रोक्सिल और टर्बुटेलिन ये 3 कंटेंट वाली जो भी कफ सिरप्स है उसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे एस्थालिन का एक्सपेक्टोरेंट है, एस्कॉरिल एक्सपेक्टोरेंट है और आपका बेनाड्रिल का एक्सपेक्टोरेंट है। आप इन कफ सिरप्स का चुनाव कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि कफ सिरप हमारे बॉडी में काम कैसे करता है। जो गुआफिसिन होता है वो हमारे जो भी लंग्स में जो भी कफ है उसको बाहर निकालने में हमें मदद करती है। इसके साथ साथ जो एम्ब्रोक्सिल है ये एक म्यूकोलाइटिक ड्रग है, यानी जो हमारे जो बलगम होती है जब वो कड़क यानी थिक हो जाती है तो उसको ब्रेक डाउन या फिर उसको कट करके बाहर निकलने में हमें आसानी से उसे बाहर निकालने में हमें हेल्प करती है। नेक्स्ट जो होता है वो है टर्बुटेलिन। टर्बुटेलिन एक्ट करता है एज अ ब्रोंकोडायलेटर, क्योंकि क्या होता है जब भी हमें लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अगर इन्फेक्शन होता है तो हमारी जो एयर ट्यूब्स होती है वो थोड़ी कंस्ट्रिक्ट हो जाती है, जिसके कारण कफ बाहर निकलने में हमें तकलीफ होता है और इसके साथ साथ हमें सांस लेने में भी कठिनाइयाँ होती है। तो टर्बुटेलिन एक्ट करता है एज अ ब्रोंकोडायलेटर। जब वो ब्रोंकस और जो भी एयर ट्यूब से उसको थोड़ा खोलता है तो उससे क्या होता है जो भी कफ वगैरह है वो आसानी से बाहर आ जाती है, तो जिससे हमें कफ निकालने में भी तकलीफ नहीं होती और हमें सांस लेने में भी आराम मिलता है। तो अगर जब भी आपको ये गीली खांसी हो रही है तो आपको ये 3 इंग्रेडिएंट्स वाले कफ सिरप्स आपको लेने हैं। अगर आपको खांसी हो रही है तो आप अपने डॉक्टर्स को कब मिल सकते हैं? अगर आपको खांसी 3 हफ्ते से ज़्यादा हो गई है तो आपको अपने डॉक्टर से मिलना है। इसके साथ साथ आपको तेज़ बुखार, छाती में दर्द और आपको वीकनेस ज़्यादा महसूस होता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना है और उनसे कंसल्ट करके ही मेडिसिन लेना है। क्योंकि क्या होता है जो खांसी होती है ये किसी और गंभीर समस्या का भी कारण हो सकती है, तो इसलिए आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको जानकारी पूर्वक लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को और आगे अपने दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें। धन्यवाद।